হচ্ছে না এখন গোবিন্দদেব দেব? এক দর্শনে 10 মিনিট কেবল। ওম অজ্ঞান তিমিরান্ধস্য জ্ঞানাঞ্জন শলাখয়া চক্ষুরুন্মীলিতম যেন তস্মৈ শ্রী গুরবে নমঃ। গুরবে গৌরচন্দ্রায় রাধিকায়স্তদালয়ে কৃষ্ণায় কৃষ্ণভক্তায় তদ্ভক্তায় নমো নমঃ। নাময়ং গুরুদেবায় ধীমতি সমমর্তয়ে শ্রী শ্রীমদ ভক্তি শ্রীরূপ সিদ্ধান্তি প্রভবে শ্রীমহাত্মনে শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি গৌরভক্তবৃন্দ বলো হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে, হরে রাম হরে রাম রাম রাম, বলো হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে, হরে রাম হরে রাম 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 হরে হরে। সর্বপ্রথম মরি গুরুপাদ পদ্ম নিতলীলা প্রবিষ্ট বিষ্ণুপাদ অষ্টোদর শতশ্রী শ্রী শ্রীমদ ভক্তি শ্রীরূপ সিদ্ধান্ত গোস্বামী মহারাজকে চরণ কমল মে অনন্ত কোটি সাষ্টাঙ্গ দণ্ডবত প্রণাম করতাম। তৎপশ্চাৎ মরি শিক্ষা গুরুপাদ পদ্ম নিতলীলা প্রবিষ্ট বিষ্ণুপাদ অষ্টোদর শতশ্রী শ্রী শ্রীমদ ভক্তি বেদান্ত শ্রীল নারায়ণ গোস্বামী মহারাজ নিতলীলা প্রবিষ্ঠশীল ভক্তি বেদান্ত বামন গোস্বামী মহারাজ ভক্তি বেদান্ত শ্রীল ত্রিবিক্রম গোস্বামী মহারাজকে চরণ সরোজমে শ্রদ্ধা পুষ্পাঞ্জলি অর্পণ করতাম। উপস্থিত শ্রীল মাধব মহারাজ, বন মহারাজ, গোদ্ধ গোবিন্দ মহারাজ, নরসিংহ মহারাজ, অন্যান্য সমস্ত সন্ন্যাসী চরণ মে যথাযোগ্য প্রণাম করতাম। হরে কৃষ্ণ। আজ মেরে গুরুপাদ পদ্ম কা ইয়ে আবির্ভাব তিথি হ্যাঁ। হম লোক কিতনে দিন সে গুরু বৈষ্ণব কি হম কথা সুন রে, অভি প্রশ্ন হতা হ্যাঁ হম গুরুজি কে চরণ মে ইতনে ঋণী কিউ হ্যাঁ, ইসকা ক্যা কারণ হ্যাঁ। হমারে ভক্তি বেদান্ত শ্রীল বামন গোস্বামী মহারাজ এক বহুত বড়ি বাত কাহা করতে থে, ও কহতে থে মে ভগবান রাম কো ভি নহীঁ জানতা হুঁ, ভগবান কৃষ্ণ কো ভি নহীঁ জানতা হুঁ, ভগবান মহাপ্রভু কো ভি নহীঁ জানতা হুঁ, সড়গ স্বামী কো ভি মে নহীঁ জানতা হুঁ, ইসলিয়ে ক্যোঁকি জব মে ইস জগত মে জব ভগবান ভি আয়ে উসি সময় মে কিস না কিস রূপ মে মে জগত মে থা, লেকিন রহনে পর ভি লেকিন মেরে চোটি পকড় করকে কিসনে ই সংসার সে মেরে কো নিকালা নহীঁ, লেকিন আগর নিকালে তো মেরে কো ই সংসার রূপী সমুদ্র সে নরক সে হমারি চোটি পকড় করকে কিসনে নিকালে, সব ভগবান কে সময় মে কিস না কিস তরহ সে মে হোতা হুঁগা, লেকিন মেরে উপর মে কিসি নে ভি কৃপা নহীঁ কি, আগর কিসনে মেরে চোটি পকড় করকে মায়া কি নরক সে নিকালে তো মেরে গুরুপাদ পদ্ম ভি হমে ইয়ে মায়া কি নরক সে শ্রী গুরুদেব মেরে নিকালে। ইসলিয়ে শ্রী বামন গোস্বামী মহারাজ কহা করতে থে, ইসলিয়ে ক্যোঁকি মেনে তো ভগবান রাম কৃষ্ণ কো হম কিসকো দেখা নেই, দেখা তো কিসকো হমনে দেখা বলে শ্রী গুরুপাদ পদ্ম কো হমনে দেখা হে, জিসনে হমে ই সব কো বার মে হমে জিসনে সারে বাত বতায়ে। ইসলিয়ে হম লোক ব্রহ্মাণ্ড ভ্রমিতে কোন ভাগ্যবান জীব আর গুরু কৃষ্ণ প্রসাদ পায়ে ভক্তি লতা ভী, ইসলিয়ে গুরুপাদ পদ্ম কি কৃপা সে হি হমে ইয়ে ভক্তি লতা যো বীজ হে ইয়ে গুরুজি কি কৃপা সে হি হমে প্রাপ্ত হুয়ে হে, ইসলিয়ে হম সবকে সব শ্রী গুরুজি কি চরণ মে হম সবকে সব ঋণী হ্যাঁ। ইসলিয়ে মেরে যো গুরুপাদ পদ্ম হে কহতে ইয়ে প্রভুপাদ কে ইয়ে নিজ জন হে, জৈসে শ্রীল ভক্তি সিদ্ধান্ত শ্রীমন মহাপ্রভু জৈসে উনে এক এক উনে আপনা পরিকরো কো দ্বারা উনে এক এক বস্তুও কো জগত মে স্থাপন কিয়া হে, কহতে শ্রীল প্রভুপাদ কো ভি দেখতে হ্যাঁ ক্যোঁকি গতকাল্যে হম শ্রবণ কর রহে থে জব প্রভুপাদ কো শ্রী নয়নমণি মঞ্জরি প্রভুপাদ
श्री राधा रानी बोले नयन मणि मंजरी जाओ, ये जगत का दुर्दशा का तुम देखो कि जगत का स्थिति क्या, तुम अकेले मत जाओ, तुम अपना परिकरों को लेकर के जाओ। इसलिए जब प्रभुपाद इस जगत में आए वो अकेले नहीं आए, वो अपना परिकरों को लेकर के आए। हमारे भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज जब उन्होंने प्रभुपाद का श्री चरण में आए तब तो प्रभुपाद ने पूछा, विनोद अभी तक तुमने क्या कर रहा था, अभी तक तुमने क्यों नहीं आए। देखो वो क्या कहते हैं, कहते गुरुदेव अभी तक आप मेरे को अपना सेवा में स्वीकार नहीं किया था, अभी तक मेरे को आपने स्मरण नहीं किया था इसलिए मैं नहीं आ पाया, अभी सेवा के लिए आपने स्मरण किया इसलिए हमने आ गया आपका शरण। इसलिए हम दिखाई पड़ते हैं प्रभुपाद की वास्तव रूप में जो उनका जो निजी जन है ना वो कोई साधारण व्यक्ति नहीं। इसलिए हमारी भक्ति कहते श्री केशव प्रभु हैं, जो प्रभुपाद का कि शिष्य केशव प्रभु हुए वो कहा करते थे प्रभुपाद का जो निजी जन है ये लोग कोई साधारण व्यक्ति शिष्य के कोई साधारण व्यक्ति नहीं। जब हम केवल सुनते हैं ये किसकी आश्रित है, बोले भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद का आश्रित है, बस इतना सुनते ही उनके चरण में हमारी सर झुक जाती है, क्योंकि वो पूरा के पूरा अपना गोलोक वृंदावन से अपना परिकरों को लेकर के आए और तब भी संपूर्ण विश्व में ये महाप्रभु का वाणी को प्रचार किया। इसलिए भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज एक बहुत बड़ी बात कहा करते थे, वो कहते थे अभी तक जगत में जितने आचार्य आए हैं एक तराजू को लेकर के उनकी वैशिष्टता को उनकी प्रचार प्रसार को अगर तराजू का एक तरफ में रख दिया जाए, श्रील प्रभुपाद की प्रचार प्रसार प्रभुपाद की भजन आदर्श को अगर दूसरे तरफ में रख दिया जाए, वो कहते थे प्रभुपाद का जो पल्ला है वो भारी पड़ेगा, प्रभुपाद का पल्ला भारी पड़ेगा। उन्होंने जो काम किया है संपूर्ण छोटे छोटे बच्चों को लेकर के हैं, छोटे छोटे बच्चों को लेकर के सन्यासी दे करके ब्रह्मचारी का ड्रेस पहना करके घर घर में भेज करके जो महाप्रभु का वाणियों को जो प्रचार किए हैं। इसलिए सचमुच से पहले जो जो आचार्य लोग आए हैं कहीं एक भक्ति के प्रचार देखोगे तो कहीं किसने सन्यास सामंत को लेकर के राजकोष को लेकर प्रचार किए, लेकिन प्रभुपाद ने अपना गण को लेकर के उन्होंने जो प्रचार किया घर घर में भेज करके जो महाप्रभु का जो भविष्यवाणी था पृथ्वी ते आछे जत नगरादि ग्राम सर्वत्र प्रचार है विमरो नाम लोक सुखी है या लोक मर गायब कीर्ति, एक दिन ऐसा आएगा संपूर्ण गली गलियों में शहर शहर में कहते भगवान के नाम गूंज उठेगा। अगर इसको सर्वोत्तम रूप में अगर इसको किसने फलीभूत किया तो भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद अपना शिष्य लोगों को लेकर के जगत में संपूर्ण रूप में उन्होंने फलीभूत किया है। इसलिए उसी कड़ी में हमारे गुरुदेव भी उसमें एक है। इसलिए हमारे गुरुदेव को द्वारा जैसे महाप्रभु एक किसको द्वारा रस सिद्धांत किसको द्वारा नाम सिद्धांत किसको द्वारा तत्व सिद्धांत को स्थापन किया, इसलिए प्रभुपाद का गण भी ऐसे थे, एक से एक धुरंधर थे, एक से एक धुरंधर थे। उनका जो शिष्यों का जब नाम सुनते हैं कहते हैं ना ब्रह्मांड कारित शक्ति धरे जने जने, कहते हम जो ये जो बात को सुनते हैं ये अगर प्रभुपाद का शिष्य में अगर देखो तो सचमुच जिधर एक व्यक्ति को उन्होंने भेज दिए, जिधर एक अपना शिष्य को भेज दिए पता नहीं सारा दुनिया में उन्होंने हरि भक्ति को जगत में प्रचार किया है। इसलिए कहते मेरे गुरुदेव को द्वारा प्रभुपाद ने क्या स्थापन किया है। इसलिए इसे भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं ना, श्री जीव गोस्वामी कबे सिद्धांत सलीले ऊंचाई बेतर कानल चीत जाहे जोले। इसलिए कहते श्री जीव गोस्वामी को द्वारा जैसे उन्होंने सिद्धांत को स्थापन किया इसलिए मेरे गुरुजी का नाम भी भक्ति श्री रूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज है। इसलिए अभी माधव महाराज बहुत अच्छे तरह से श्री रूप शब्द उनको नाम क्यों है, सचमुच से ये राधा रानी की एक एक निज जन है। इसलिए कुछ कुछ जो सहजिया लोग हमारे गौड़ीय मठ को कटाक्ष करते हैं, बोले गौड़ीय मठ का लोग तो छिबड़ा खाते हैं, छिबड़ा समझते हो पता नहीं इसको हिंदी में क्या बोलते हैं,
हाँ, क्या क्या बोलते हैं महाराज छिबड़ा को? छिबड़ा ही बोलते हैं। हाँ, छिबड़ा बोलते हैं। छिलका खाने के बाद जो हाँ छिबड़ा छिबड़ा, इसलिए कहते गौड़ियों मठ में तो कोई रसगता होता ही नहीं। और जो बाबा जी में क्या होता है, आते ही कहते ये तुम्हारी सिद्ध नाम है, तुम्हारी ये सिद्ध स्वरूप है, तुम्हारी ये सिद्ध तुम्हारी वस्त्र है। जैसे एकादश जो भाव है ना, वो आते ही एकदम कुछ भी भक्ति का ए भी नहीं जानता है। प्रभुपाद कहते हैं पायखाना करने के बाद हाथ कैसे धोते हैं उसको भी नहीं पता, उसको सिद्ध स्वरूप दे देते हैं, उसको सिद्ध नाम, कचौड़ी नाम, रसगुल्ला नाम, ऐसे ऐसे दे देते हैं। हाँ, अमुक मंजरी, कचौड़ी मंजरी, रसगुल्ला मंजरी, और कुछ दिन बाद एक मंजरी दूसरे मंजरी को लेकर माता वाती करना शुरू कर देते। इसलिए कहते हैं प्रभुपाद दिया नहीं, प्रभुपाद ने दिए हैं अपना परिक्रम का, जो हमारे भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज क्या नाम दिया, विनोद बिहारी दिया। विनोद को क्यों, उनने कहते ये विनोद मंजरी है। हमारे श्री भक्ति विलास तीर्थ गोस्वामी का नाम बिमला मंजरी प्रभुपाद स्वयं पत्र में लिख करके दिए हैं। मेरे गुरु जी का नाम भी सिद्ध स्वरूप नाम दिए हैं। इसलिए प्रभुपाद ने अपना ब्रह्मचारी का नाम, संन्यास का नाम देते समय उसको अंदर में उन्होंने इंगित करके बोल दिया है, तुम्हारी ये सब के सब ये तुम्हारी सिद्ध नाम प्रभुपाद ने दिया है, सबका अपना अपना नाम है। इसलिए कहते हमारे गुरु जी को द्वारा उन्होंने जगत में सिद्धांत को स्थापन किया है। कैसे सिद्धांत को स्थापन किया, इसलिए श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद जगत में रहते समय उनके मन में एक बहुत बड़ी इच्छा थी। एक उसी समय भक्ति भूदेव एक श्रौती गोस्वामी महाराज थे, बड़े विद्वान, बड़े संस्कृत में धुरोधर पंडित थे। इसलिए प्रभुपाद इनको पास में अपना इच्छा को प्रकाश किया था, बोले देखो नियम है अपना सांप्रदायिक विचार के अनुरूप, कहते तीन ग्रंथ को ऊपर में जब तक भाष्य नहीं हो उसको कोई संप्रदाय माना नहीं जाती है। इसलिए यहाँ तक भी शंकर संप्रदाय में भी कहते प्रस्थान त्रय, पहला नंबर वेदांत सूत्र, दूसरा नंबर भगवत गीता, और तीसरे नंबर में कहते ये उपनिषद है। कहते ये तीनों ग्रंथ का ऊपर में अगर किसी संप्रदाय का भाष्य नहीं तो उसको संप्रदाय में उसको ग्रहण नहीं करते हैं। इसलिए ये तीनों ग्रंथ को ऊपर तुम तो बड़े विद्वान हो, पंडित हो, तुम कोशिश करना इसको ऊपर भाष्य लिखने के लिए, और वो भाष्य कैसे अपना संप्रदाय का अनुरूप होने के लिए। इसलिए वो भक्ति बुद्धदेव श्रौती गोस्वामी महाराज कहते हैं मैंने कोशिश तो किया है और छोटी छोटी ग्रंथ रूप में मैंने निकला, लेकिन मेरे को तृप्त नहीं था, जे नहीं प्रभुपाद जैसे चाहते थे मैं तो कैसे कर नहीं पाया। लेकिन जब मैंने सुना भक्ति श्री रूप सिद्धार्थ गोस्वामी महाराज ये तीनों ग्रंथ को ऊपर में भाष्य लिख रहे, प्रकाशित कर रहे, वो कह रहे, मैंने भागते भागते वहाँ पर गया, जा करके मैंने भक्ति श्री रूप सिद्धार्थ गोस्वामी महाराज के बोले ये जो तुम जो काम कर रहे हो ये एक बहुत बड़ी संप्रदाय को रक्षा करने का काम है, क्योंकि प्रभुपाद मेरे पास में ये भाव को प्रकाश किया था, लेकिन मैंने तो किया है लेकिन मैं संतुष्ट नहीं था छोटे छोटे ग्रंथ रूप में। इसलिए तुम प्रभुपाद का बहुत बड़ी सेवा होगी अगर ये ग्रंथ तीनों को तुम प्रकाशित करोगे। इसलिए मेरे गुरुपाद पद्म अथाह प्रयास करके उन्हें दिन रात लगा करके उन्होंने ये तीनों ग्रंथों को ऊपर उन्होंने प्रकाशित किया है, तीनों ग्रंथों को उन्होंने प्रकाशित किया। और जब जब कोई कोई ग्रंथ प्रकाशित कर रहे थे ना, उस दिन जैसे मधु दीदी जब भागवत जो ट्रांसलेशन करके लाई, जब गुरुदेव कोई ग्रंथ प्रकाशित करते थे कहते थे ये ग्रंथ नहीं, ये साक्षात भगवत स्वरूप है, ये साक्षात भगवत स्वरूप। इसलिए गुरुदेव सारे वैष्णव लोगों को बुलाया करते थे, बुला करके उनके ग्रंथों को ऊपर में उन्होंने प्रकाश करते, उत्सव करते थे ग्रंथ को ऊपर में। क्यों, जो ग्रंथ है इसको कहते थे ये बृहद मृदंग, इसको बताया है ये बृहद मृदंग बताया। इसलिए भक्ति विलास तीर्थ गोस्वामी महाराज जब देखा हमारे गुरुदेव ने ये ग्रंथ को ऊपर में टीका लिखे, वो स्वयं उसको कुछ लेख देते हैं, लेख में कहते हैं कहते जगत में सबसे बड़े दानी कौन है, बोले जगत में सबसे बड़े दानी हुए हैं जो कृष्ण कथा को जो जगत में दान करते हैं, जिसको गोपियां क्या कहती हैं, बोले तब कथा अमृतम तप्त जीवनम
कभी बिरी रीतम काल मसाप श्रावण मांगलम श्री मदातम वो विग्रणं तीते वो कहते हैं जगत में सबसे बड़े दानी जो कृष्ण कथा को जगत में दान करते हैं, लेकिन उनसे बड़ा दानी कौन है? बोले कथा को चिरकाल के लिए ग्रंथ रूप में प्रकाश करते हुए जो ये ग्रंथों को सब समय के लिए रख करके जाते हैं, जिसका नाम कहते बृहद मृदंग। ये ग्रंथ अगर किसी कोने में अगर पहुंच गया तो जो वो ग्रंथों का अध्ययन करे उसका भी कल्याण हो जाता है। इसलिए कहते हैं कि जो ग्रंथ प्रकाश सेवा ये साधारण सेवा नहीं, ये बहुत बड़ी सेवा। इसलिए मेरे जो गुरुदेव थे उन्होंने ये ग्रंथ को प्रकाश करने के लिए उन्होंने तीनों मंदिर बनाए, उन्होंने तीनों मंदिर को और तीनों मंदिर को सुंदर करके बता रहे थे ना महाराज जी, चित्र विचित्र मठ, जो मठ को बनाए कोशिश किया उसको सुंदर रूप में रूप देने के लिए। इसलिए गुरुदेव ने ज़्यादा कहीं मंदिर में ध्यान नहीं दिया, कारण है कहते अगर ग्रंथों को प्रकाश करके जाऊँगा तो जब तक ये ग्रंथ रहेगा, जब तक ये ग्रंथ कोई अध्ययन करेगा उसको कल्याण होगा। और जो ग्रंथ जो प्रकाशित किए हैं विशेष करके जैसे ये वेदांत सूत्र जो प्रकाशित किया, प्रभुपाद की भावना थी ये वेदांत सूत्र कैसे होनी चाहिए, बोले अपना संप्रदाय का अनुरूप और महाप्रभु का जो भावना, महाप्रभु जगत में जो चीज को देने आए थे उसी विषय को ऊपर होनी चाहिए। क्योंकि महाप्रभु की क्या सिद्धांत है, आराध्य भगवान ब्रजेश स्तनय तद्धाम वृंदावनम रम्या काचिद उपासना ब्रजवधु वर्गेण जा कल्पिता। इसलिए ब्रज गोपियों ने जो मार्गों को अपनाया, जो अनर्पित चरिन चिरात करुणयावतीर्ण कलो, जो ब्रह्मा की एक दिन में एक बार आकर के वो जो ब्रज प्रेम को राधा रानी की निकुंज जो सेवा को प्रदान करते हैं, इसी विषय को ऊपर में ग्रंथ में इसी विषय को ऊपर होनी चाहिए। इसलिए हमारे गुरुदेव ने आप लोग पढ़ करके देखना, जैसे एक उसमें वेदांत सूत्र है जन्मादस्य जतः है, जिसको विश्वनाथ चक्रधर गुरुदेव कहते हैं, बोले इस श्लोक में कैसे उन्होंने श्रृंगार रस को जन्मादस्य जतः, जतः मतलब जिससे आदि रस आद्य एव पर रस, आद्य रस जो श्रृंगार रस है कदी आदि रस की प्रकट्य कहाँ से होता है, कहते श्री राधा रानी से। भाई इसमें जो जन्मादस्य जो जतः जिसमें उन्होंने श्रृंगार रस को उन्होंने महाप्रभु का सिद्धांत को उन्होंने दर्शन कराया और एक बहुत बड़ी चीज उन्होंने वेदांत सूत्र में दिखाया, उन्होंने ये दिखाए कहते ये भागवत किया है, बोले अर्थ अयम ब्रह्म सूत्राणाम भारतार्थ विनिर्णय गायत्री भाष्य रूप असो वेदार्थ पर विनित। ये जो श्रीमद् भागवत ये समस्त कहते अर्थ अयम ब्रह्म सूत्राणाम, कहते ये ब्रह्म सूत्र का अर्थ ये वेदांत, ये कौन है वेदांत है। इसलिए गुरुदेव ने हर वेदांत सूत्र में ये वेदांत सूत्र अर्थ अयम ब्रह्म सूत्राणाम, कहते जो ब्रह्म सूत्र का अर्थ ही भागवत है, इसलिए कौन सा सूत्र भागवत में कौन सा श्लोक लक्ष्य किया है कहते कोई साधारण बात नहीं। अभी जो सारे ग्रंथ पढ़ते हैं उनको पता है कि उन्होंने दिखाया भागवत का कौन सा श्लोक, ये वेदांत सूत्र में कौन सा सूत्र को लक्ष्य करता है, उन्होंने ये जब चीज उन्होंने दिखाया एक एक श्लोक, ये कह रहे हैं ये बहुत बड़ी चीज उन्होंने, बहुत बड़ी चीज जगत में उन्होंने प्रकाशित करके गए हैं ऐसे। और भगवत गीता के ऊपर में कहते केवल एक गीता नहीं, कहते उन्होंने श्री बलदेव विद्याभूषण प्रभु की उन्होंने तीन खंड में उसको प्रकाशित किया, श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर को जो टीका है उन्होंने एक रूप में प्रकाशित किया है, और बलदेव विद्याभूषण प्रभु टीका समेत जो लिखा इसकोन में जो भगवत गीता है ना स्वामी महाराज को प्रकाशित किया मेरे गुरु जी के ग्रंथ से ही। और हमारे भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज जब उन्होंने हिंदी भाषा में ट्रांसलेशन किया है वो श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर टीका को उन्होंने लेकर के उन्होंने जगत में उन्होंने की है। इसलिए अब अभी श्रवण कर रहे थे जब श्री भक्ति विवेक भारती गोस्वामी महाराज उन्होंने गुरु जी आए कैसे, जब उन्होंने पूर्व बंगाल में प्रचार करने के लिए गए
उसी समय में हमारे गुरु जी बचपन से, उनका नाम था शिव शंकर नाम था, वो उसी समय में विवेकानंद को जगत में सब जानते हो, इनको जगत में सबसे बड़े साधु विवेकानंद को साधारण लोग मानते हैं, इसलिए वहाँ पर विवेकानंद का एक पार्टी था जिसमें गुरुदेव लीडर थे। जब लीडर थे तब हमारे गुरु जी हैं शिव शंकर को बोले, उनकी कॉलेज का कुछ बच्चों ने, अरे हमने देखा बड़े बड़े संत लोग आए, एक बार हम अपना कॉलेज में बुलाए, बोले बुलाओ संत आए हैं, हैं संत आए। तब मेरे गुरुदेव कहते थे, उन्होंने भगवत गीता का जो पहला श्लोक को उन्होंने व्याख्या किया था और उनने एक डेढ़ घंटा तक उन्होंने व्याख्या किया, कहते हमने तो पहले सब गीता पढ़ते थे, गुरुदेव कहते हम भी गीता पहले पढ़े, लेकिन वो जो गीता पढ़ करके जो अर्थ बता रहे थे विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर बलदेव भी था, जो गीता का अर्थ बता रहे थे हमने कभी सुना नहीं, ऐसा अर्थ संपूर्ण नया चीज हमने सुनी। उन्होंने एक एक शब्द को जो अर्थ कर रहे थे, हैं हम जानते थे कृष्ण अर्जुन को उन्होंने गीता सुनाया, क्यों अर्जुन का मोहित तो हो गया था, लेकिन वो कह रहे थे अर्जुन को क्या मोहित होते, नित्य परिकर हैं वो, तो अर्जुन को निमित्त बना करके जैसे बगैर बछड़े के गैया जैसे दूध नहीं देता है, उनने तो केवल उनको निमित्त बनाए, कहाँ कृष्ण की नित्य ये परिकर अर्जुन है। और जो धर्म क्षेत्र उन्होंने एक एक शब्द को जो व्याख्या किया उसको धर्म क्षेत्र क्यों कहते थे, बोले कारण है कहते वहां पर एक राजा थे कुरु नाम का राजा थे, जहां पर उन्होंने खेती कर रहे थे वहां पर कर्षण कर रहे थे, इतने में इंद्र ने आकर बोले क्यों यहाँ पर खेती कर रहे हो, क्यों तुम क्यों जोत रहे हो, तब बेकार है सब काम, बोले नहीं मैं जरूर करूंगा, बहुत मना करने पर भी उन्होंने तब भी उन्होंने उसको उन्होंने खेती की उन्होंने, इसलिए फिर श्री इंद्र जी आकर के बोले बोले ठीक है, कहते यहाँ पर अगर हाँ कहते यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति शरीर छोड़ेगा तो उसको भगवत गति प्राप्त होगी, इसलिए वो जो स्थान था धर्म क्षेत्र था, इसलिए वो जगह को चुना गया यहीं पर ही महाभारत होगा, इसलिए धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र कहते उसको कुरुक्षेत्र क्यों कहते थे, कारण ये कुरु राजा ने ही वो कर्षण किया था, बोले समवेत जुजुत्सव कहते वहां पर युद्ध करने के लिए पहुंचे, लेकिन बाद में फिर प्रश्न करते किम अकुर्बन संचय, भैया युद्ध करने के लिए आए युद्ध तो करेंगे, फिर अकुर्बन उन लोगों ने क्या किया था, ऐसे क्यों भावना ऐसे क्यों धृतराष्ट्र कह रहे हैं, बोले भैया स्वाभाविक रूप में ये पांडव लोग धर्म में इनके अनुरक्त है, ऐसे नहीं एक स्थान का एक महत्व होता है, ऐसे नहीं ये स्थान तो धर्म क्षेत्र, इनका मन तो नहीं बदल गया, अगर मन बदल गया युद्ध नहीं किया तो सारा जीवन हमारे बच्चों का ये कांटा बन करके रह जाएंगे। उन्होंने एक एक शब्द को जो व्याख्या कर रहे थे कहते हमने सुन सुन करके, तो बोले ये कहाँ से सब बात को लाई एक एक शब्द को, और उसको बाद में गोपीनाथ मम निवेदन सुना, कहते ये कीर्तन को करके जैसे हमारे ब्रह्मचारी लोग यहाँ पर को नाचते कूदते हैं ना, एक साथ में 25-30 ब्रह्मचारी थे, लाल कपड़े सबके सब लाल कपड़े, जब वहाँ पर नृत्य कीर्तन किया सारे संतों ने, क्या उद्दंड कीर्तन, अब सुन रहे थे ना भारती महाराज, वो इतने लंबे चौड़े भारती महाराज थे, कहीं अगर हजार हजार लोग है हई होला बंद नहीं होता था, प्रभुपाद ये भारती महाराज को खड़े कर देते थे, इनको खड़े कर दो, ये भारती महाराज खड़े होते इतने बड़े व्यक्ति को देख करके, ये देख करके ना अपने आप सबके सब निस्तब्ध हो जाते थे, इनका क्या इनके चेहरा थी लंबा चौड़ा चेहरा थी, इसलिए उन्होंने उद्दंड नृत्य करके गुरुदेव कहते, जब उन्होंने कीर्तन उनकी कथाओं को सुन करके ना गुरुदेव कहते थे मेरा मन प्राण चित्त तो यही लोग ले गए, मैंने सोचा और मैं घर वापस नहीं जाऊंगा, इनको साथ में मैं साधु बनकर के इनको साथ में चले जाऊंगा। गुरुदेव कहते थे मैंने बड़ी कष्ट से अपना मन को समझा करके रात के गया, लेकिन रात भर मेरे को नींद नहीं आती है, संतों को स्मरण करते करते कीर्तन इनकी हरि कथा सुन करके, फिर मैं दूसरे दिन सवेरे आ गया, जब आ गया उसी समय में सब साधु लोग बैठे हुए थे, अभी स्वाभाविक रूप में साधु को देख करके तो संभ्रम होता है, अभी मैंने देखा मैं साधु बनूंगा मेरे को स्वीकार किया करेंगे, अभी मैं बोलूँ तो बोलूँ किसको ये बात को, तब ऐसे ऐसे गुरुदेव आकर देख रहे थे इनसे सबसे छोटे बच्चा कोई है कि नहीं जिसको पास में बोले, तब देखा है कि छोटा बच्चा भी साधु बनाए, तब भारती महाराज समझ गए कुछ बताना बोलना चाहते हैं, बोले क्या बोलना चाह रहे हो, बोले ये बच्चे जो छोटा बच्चा है ना इसको मैं कुछ बोलना चाहता हूँ, बोले जाओ ये क्या बोलते हैं, तब उन्होंने बोले मैं बोला अगर मेरे को
मेरे को तुम लोग अगर साथ मिले चलोगे, मैं साधु बनना चाहता हूँ, तो गुरुदेव कहते भैया तो यही काम करने के लिए आए, बच्चों को तो पकड़ने के लिए आए थे, हैं ये सब का तो साधु कहते बच्चे पकड़ने साधु है, ये तो बच्चों को पकड़ने के लिए आए थे। बोले हाँ हम क्यों नहीं ले जाएंगे, तुमको ले जाएंगे। इसलिए मैंने जब उनको पास में आए ना, हमारे गांव में खबर हो गया, क्योंकि हमारे गुरुदेव उस समय बहुत जमींदार घर के थे, हैं प्रभुपाद का शिष्य तो बड़े जमींदार घर के हमारे गुरुदेव थे। कहते थे एक मिठाई का दुकान था जिसमें बोल दिया था ये शिव शंकर जितना मिठाई खाए इससे पैसा नहीं मांगना, महीना को लास्ट में हैं उसका बिल दे देना। इतने बड़े जमींदार घर के थे। और उसी समय में जब पता चला ये शिव शंकर ने साधु हो गया, ये पूरा गांव में हल्ला हो गया, तो उनको पिताजी ने जाकर के पुलिस में रिपोर्ट कर दिया। कहते ये संत लोग आकर के बच्चे को पता नहीं बुद्धि खराब करके, इनको खराब करके क्या उल्टा पुल्टा पढ़ा करके उनकी बुद्धि को खराब करके हमारे बच्चे को ये पकड़ करके ले जा रहे हैं साधु लोग, पुलिस में रिपोर्ट कर दिया। और जिस समय वहाँ पर जो नदी को पार करके बंगला आना पड़ेगा, कलकत्ता आना पड़ेगा, जब मैं आ रहा था उसी समय में आया तो सारे पुलिस वहाँ पर खड़ी और मेरे को जोर जबरदस्ती पकड़ करके और मेरे को खींचते हुए ले गए। गुरुदेव कह रहे थे उस समय मैं अझोर नयन में मैं क्रंदन कर रहा था और मेरे को घर में लेकर के माधव महाराज कह रहे थे ना इनको रघुनाथ दास गोस्वामी जैसे इनके चरित्र दिखाई पड़ता है। कहते मैं सो तभी दो लोग वहाँ पर जगे रहे, पेशाब करने के लिए जाओ तब दो लोग को सांप जाएंगे, पायखाना करने के लिए जाए, हमें तो किसी तरह से जान ही नहीं दे रही, कहीं मैं भाग जाऊँ भागने का कोई उपाय नहीं। मैंने देखा भैया ऐसे काम नहीं चलेगा, इसलिए गुरुदेव कहते मैंने क्या किया, गले में जो कंठी था ना उसको मैंने निकाल दिया है, मेरी जो चोटी थी मैंने काट दी, जो तिलक था मैंने तिलक और लगाया नहीं। मैंने कहा ये बाबा लोग पता नहीं कहाँ से आए, मेरे को किया जादू टोना करके मेरे बुद्धि खराब कर दिया, इसलिए खबरदार ही साधु साधु को से कोई मतलब नहीं, मैंने सब कुछ निकाल दिया। सोचे भैया हमारा बेटा तो अच्छा हो गया, बेटा तो अच्छा हो गया, लेकिन मैं ज्यादा खराब हो गया उनको बताया नहीं। इतने में मैंने बोला आप लोग मेरे को इतने दिन से घर से बाहर जाने नहीं दिया और मेरा मन खराब हो रहा है, और मेरा बहन की घर था शादी हुई थी, मैं थोड़ा बहन के घर में मैं जाना चाहता हूँ। बोले सचमुच से बाहर नहीं जाओ, ठीक है जाओ। बस बहन के घर का नाम लेकर के मैं तो एड्रेस लिख कर रखा था, सीधा हमने कहाँ पर आ गए, मैं सीधा हम कलकत्ता में श्री प्रभुपाद का शरण में आ गए। फिर गांव में हल्ला हो गया, श्री शिव शंकर फिर भाग गया घर बार छोड़ करके, फिर परिवार लोग फिर आए प्रभुपाद के पास में। जब प्रभुपाद के पास में आए कहते प्रभुपाद ने एक जो भजन है उन्होंने हमारे पिताजी को पढ़ने के लिए दिया, वो जो भजन है दुर्लभ मानव जन्म लभिया संसारे कृष्ण ना भजिनो दुख करीब कहारे। जो भजन है कैसे ये 84 लाख जन्म के बाद में जीवन मिला है, विषय तो हर जीवन में मिलता है लेकिन भगवान के भजन किसी जीवन में नहीं होता। उनने जब ये भजन उन्होंने दिया पढ़ने के लिए दिए, दे करके फिर प्रभुपाद समझाए वंश में एक बेटा अगर साधु हो जाता है उसको 21 पीढ़ी, बहुत प्रभुपाद ने समझाए तो किसी तरह से समझ बुझ कर गई। ऐसे ही मैंने मंदिर में आकर के मैंने रहा और भारती महाराज कहते अनुगत्य में हमने रह करके हमने ये गीता भागवत आदि हम पढ़े। और जब एक समय नेमी महाराज को साथ में जब कभी पूर्व बंगाल में प्रचार करने के लिए गए थे, उसी समय में मेरे को बोले सिद्धा स्वरूप तुम खड़े होकर कुछ बोलो, ऐसे गुरुदेव ने बोले जैसे आग लगा दिए। उनने विवेकानंद को बोले ये बेकूबानंद है, और जो रामकृष्ण को उसी समय में कहते जय राम सही कृष्ण कलियुगे राम कृष्ण को कलकत्ता में भगवान मानते हैं। मैंने कहा ये मूर्ख पुजारी था है, और जिसको नोबेल प्राइज मिला वो कौन था, नोबेल प्राइज जिसको मिला था रविंद्रनाथ ठाकुर, हाँ टैगर, उनको बोले है इनका जो पुस्तक है ना जो स्त्रियां जो रसोई बनाते रसोई घर का पुस्तक है, ऐसे ऐसे बोले जितने वहां पर अड़ियन से थे, बोले राम कृष्ण को हैं ये मूर्ख पुजारी और विवेकानंद को बेवकूफ बोलता है, ए वहां पर भिक्षा क्या मिलेगा, जूता ईंट पत्थर सब मारने लगे।
ये गौड़िया मठ वाले आकर के ये सर्वनिंदु सबको निंदा करने वाले भगवान को ऐसे ऐसे कहते हैं, सब ईंट पत्थर मारने लग गए, न्यूज पेपर में आ गया, ये गौड़िया मठ वाले आकर के ऐसे ऐसे हमारी भगवान को बोलते हैं। अभी नेमी महाराज ने प्रभुपाद उन्होंने पत्र टेलीग्राफ करके बोले, सिद्ध स्वरूपो सारे प्रचार को बिगाड़ दिया, ऐसे ऐसे उल्टा पुल्टा बोल दिए, प्रचार ठप हो गया, भिख्या देने की बात दूर, सब हमारी चर्चा हो रही है संपूर्ण यहाँ पर उल्टा पुल्टा। प्रभुपाद सुन करके इतने प्रसन्न प्रभुपाद हुए, उन्होंने पत्र लिख करके भेजे, हाँ टेलीग्राफ किया, देखो सिद्ध स्वरूप मेरे 1,00,000 रुपया की प्रचार कर दिया है, उसी समय 1,00,000 रुपया साधारण नहीं, बहुत पैसा, 1,00,000 रुपया की प्रचार कर दिया, तुम लोग मेरे बात को 25% और तुम अपना बात को 75% बोलते हो, इसलिए तुमको भिक्षा मिलता है, अगर मेरे बात को अगर बोलोगे ना तुमको भिक्षा भिक्षा कुछ चीज नहीं मिलेगी, लेकिन सिद्ध स्वरूप ने मैं जो बताना चाहता था वो सही सही बताया, कोई चिंता मत करो मैं आ रहा हूँ कल, फिर सब लोग को बुलाओ, हमारे गुरु जी आ रहे हैं, फिर सभा होगी। फिर प्रभुपाद वहां पर आए, फिर जितना लोग थे ना उससे और ज्यादा लोग आए, ये क्या बताना चाहते हैं गौड़िया मठ वाले। फिर प्रभुपाद ने फिर मेरे गुरुदेव को खड़े किए, बोले सिद्ध स्वरूप तुम ये बताओ, तुमने ये सब बात तुमने क्यों बताए, कारण क्या है? क्योंकि पहले मेरे गुरुदेव ये जो विवेकानंद और जो रामकृष्ण है ना, इनका पहले ये फलवार थे, इसलिए उनका फिलोसफी उनको पहले पता था, लेकिन जब उन्होंने प्रभुपाद की शरण में आए, जब हमारे गौड़िया फिलोसफी को पढ़े ना, पता चलते लोग को ये धोखे दे रहे हैं, ये तो पूरा पूरा गलती, इनका जितने सारे फिलोसफी गलत फिलोसफी है। फिर मेरे गुरुदेव को फिर खड़े किए तो गुरुदेव ने क्या खंडन किए, रामकृष्ण देव का जो एक इंस्ट्रक्शन है उपदेश, जत्तो मत तत्व पथ, जितना मत उतना ही पथ है, गुरुदेव कहते जतो मत तत्व पथ नहीं, ये जब धर्मम, जब श्री धर्मम कहते युधिष्ठिर महाराज को धर्म ने जो प्रश्न किया का पंथा, वास्तविक रूप में पथ क्या है, वो स्वयं युधिष्ठिर महाराज कहते हैं, वेदा विभिन्ना स्मृतय विभिन्ना नासौ मत जन मति न भिन्नम धर्म स तत्व निहित गुहायाम महाजन जन गत स पंथा। पथ ज्यादा नहीं है, पथ एक ही है, जो द्वादश महाजन ने जिस रास्ता को अपनाया वही एक पथ है, वेद अलग अलग है, स्मृति तो अलग अलग, ऐसे कोई ऋषि नहीं जिसका मत अलग नहीं, लेकिन धर्म केवल एक है, महाजन का रास्ता। लेकिन इन्होंने फिर क्या बताए, बोले जो तुम जो कुछ क्यों कर्म मत करो, एक जगह में पहुंचोगे, हैं रास्ता अलग अलग हो सकता है लेकिन ये पहुंचोगे एक जगह पर। लेकिन फिर गुरुदेव बोले के बाद कहाँ बताए, बोले आप लोग सब गीता पढ़ते हो, गीता पढ़ते थे, बोले गीता को देखो कृष्ण क्या कहते हैं, जानती देव व्रता देवान पितृन जानती पितृव्रता भूतान जानती भूते जा जानती माम जा जनापि माम। ये कृष्ण स्वयं कहते हैं जैसे कर्म करोगे वैसे फल मिलेगा, देवता को उपासना करने से देव लोग जाओगे, पितृ मातृ की उपासना करने से पितृ लोग जाओगे, और कृष्ण कहते हैं अगर मेरा भजन करोगे तो मेरे पास में आओगे। लेकिन अब्रह्म भुवन लोकात पुनरावर्तिन अर्जुन, अगर पुण्य कर्म करके ब्रह्मलोक तक भी जाओगे खिन्न पुण्य मर्त्यलोक विसरति, पुण्य खत्म होते फिर यही आओगे। कहां पर हमारे शास्त्र बताया जो कुछ करे एक जगह पर पहुंचेगे, कहां ये बात बताया, ये सब के सब गलत फिलोसफी इनकी। फिर वो क्या कहते हैं उनका फिलोसफी, जैसे प्लेन में अगर ऊपर उड़ जाओ ना देखो कि सब बराबर दिखता है, इसलिए सब एक ही है, सब एक ही मुड़ी मिश्री सब एक ही, बोले ये भी गलत फिलोसफी है। तब उन्होंने उदाहरण दिया, जैसे प्लेन में जब हम ऊपर उड़ जाते हैं ना हमारी दृष्टि शक्ति कम हो जाती है, इसलिए हमारी आंखों से ठीक से नहीं देख पाते हैं, इसलिए बराबर सबके सब लगता है लेकिन सब बराबर नहीं हो जाते हैं। फिर श्री विवेकानंद ने क्या बताए, बोले भैया गीता पढ़ कर क्या लाभ है, गीता पढ़ कर क्या होगा है, बल्कि अगर फुटबॉल खेलो फुटबॉल खेलने शरीर में ताकत आएगी, बल्कि ये हमारी फिलोसफी है। गीता स्वयं जा स्वयं पद्मनाभस्य मुख पद्म विनिर्सित साक्षात, हमारी हिंदुओं का ग्रंथ गीता है, हैं कहते गीता पढ़ने से क्या होगा, जाकर फुटबॉल खेलो, ये हमारी फिलोसफी है। आप लोग जानते कि नहीं उनका फिलोसफी, हाँ
फिर वो क्या कहते हैं, बोले तुलसी पेड़ में पानी देकर क्या होगा, अरे बैगन पेड़ में पानी तो बैगन फल देगा, ये तुलसी थोड़ी तुमको फल देगा, इसलिए बैगन पेड़ में। कहते तुम लोग सब हिंदू लोग हो, वृंदा देवी का क्या मंत्र है, वृंदा आई तुलसी देव भई प्रिया ही केशव से कृष्ण भक्ति प्रद देवी सत्यवत ही नमंद। जो कृष्ण भक्ति देने वाले, कृष्ण प्रेम को देने वाली ये वृंदा देवी, लेकिन वो क्या कहता है, तुलसी वृक्ष में क्यों पानी दोगे, बैगन का पेड़। ये बताओ तुम लोग हिंदू है कि नहीं, हिंदू है ना, ये बताओ इनका विचार कहीं सही विचार क्या है। जब उन्होंने एक एक बात को उनको सामने किया ना, देखा सचमुच से इनका फिलोसफी तो बड़े गलत फिलोसफी है, हमको तो भ्रमित करके रखे थे। जितने लोग थे ना, इतने गौड़ीय मठ का पहले जितना प्रचार हुआ था, जब उन्होंने वहां पर प्रभुपाद के इतने पूरा गौड़ीय मठ का नाम फैल गया पूरा चारी तरफ में, बोले सचमुच से ये गौड़ीय मठ वाले जो बोलते हैं ये सही बोलते हैं, ये रामकृष्ण विवेकानंद ने कहते। विवेकानंद ने क्या हमारे फिलोसफी प्रचार किया, विदेश में जाकर के एक निवेदिता एक लड़की को साथ में लेकर आ गया और उन्हें जीरो कोपर में व्याख्या किया, ब्रह्मवादी भगवान को जो निराकार मानते हैं, निराकार मानते हैं, हमारे भक्ति को ऊपर किया उन्होंने। ऐसे गुरुदेव सारे फिलोसफी पढ़े हुए थे क्योंकि थे उसमें पहले, बाद में गौड़ी, इसलिए उनको सारे वीक पॉइंट उनको पता था। ऐसे प्रचार हो गया, जितने लोग थे खूब गौड़ीय मठ का नाम पर खूब ताली बजाए, जोर से उन लोगों ने ताली बजाए और गौड़ीय मठ की जय जयकार कर दी। इसलिए प्रभुपाद का जो सिद्धांत है ना, सत्यम ब्रियात, सच बोलो है, सत्यम ब्रियात, अप्रियम, अगर अप्रिय वाणी अगर सच भी हो सच ही बोलो, क्योंकि एक दिन ना एक दिन लोग सही चीज को तो समझेंगे, ऐसे नहीं लोगों को धोखे दे करके उनका जो मन जो चाहता है, हैं। और रामकृष्ण मिशन हमारे भक्ति प्रज्ञान कैसे हो, कहते मुर्गा मिशन, क्योंकि साधु लोग मुर्गा खाते हैं, मांस खाते हैं, ये मछली खाते हैं, वहाँ के साधु लोग सब मछली। कुछ दिन पहले एक माता जी मेरे पास, वो कहीं रामकृष्ण मिशन में दीक्षा मंत्र ली थी, कल मैं वहाँ से दीक्षा मंत्र लिया, बोले पता है कि वो क्या लोग करते हैं, मांस खाते हैं, वो कहते जीवे दया, क्या क्या उनका क्या फिलोसफी, जहाँ जीव प्रेम करे जयी सही जना सभी ईश्वर, बहुमुखे सम्मुखे तुम्हार गुरु तेजे बहुमुखे सम्मुखे तुम्हार, बोले भगवान को कहाँ ढूंढ रहे हो, ये जितने जीव तो भगवान ही, सब भगवान भगवान हैं, सबके सब भगवान है, भगवान को तुम कहाँ ढूंढ रहे हो, इसलिए जीव दया करो। बोले भैया क्या ये मांस मछली मुर्गा ये सब जीव जीव नहीं है, तुम लोग जो मांस साधु होकर के मांस मछली और अंडा और तुम लोग ये सब खाते हो क्या जीव नहीं, तुम कहते जीव दया करो कि कौन सा जीव को दया करो, अरे जीव को ही शिव मानते हो, कहाँ भगवान, कहते जस्तु नारायण देवम ब्रह्म रुद्रादि देवते समुत्तेन विक्षते सब पाखंडित भवे ध्रुवम, कहते अगर भगवान को साथ में ब्रह्मा शंकर को भी बराबर कर दो कहते वो पाखंडी हो व्यक्ति, भगवान को साथ में किसको बराबर कर ही नहीं सकते। ए गुरुदेव जो उनने फिलोसफी वहां पर बताए, बहुत कुछ बताए थे, बड़े प्रचार हुए, इसलिए हमारे गुरुदेव ने प्रभुपाद उनको बहुत प्रसन्न हुए, इसलिए प्रभुपाद इसलिए इनका नाम क्या दिया था, कहते ये सिद्ध स्वरूप नाम दिया था, फिर महामहोपदेश को टाइटल दिया था और विद्या बागीश, प्रभुपाद ने प्रसन्न होकर के विद्या बागीश इनका नाम दिया था, प्रभुपाद प्रसन्न होकर के। ऐसे ही हमारे गुरुदेव ने बहुत बहुत जगत में विपुल रूप में ये सब धर्म को उन्होंने जगत में प्रचार उन्होंने प्रसार किया। जब ब्रजमंड उनका ग्रंथ आता है जो पत्रिका प्रभुपाद के समय जो निकला था, उस समय में हमारे गुरु जी का नाम आता है। हमारे गुरुदेव विशेष करके कहते थे जब ब्रजमंडल परिक्रमा आकर रुकता था, सबके सब परिक्रमा के लिए चले जाते थे, गुरुदेव बोलते थे गुरुदेव परिक्रमा में नहीं जा करके, कहते सारे जितने भक्तों का सेवा करते थे, जैसे उनके लिए रसोई हो, उनके लिए गर्म पानी ले देना हो, कुछ करते, गुरुदेव कहते थे बोले देखो हम तो धाम को ही परिक्रमा करके हमारी अनुभूति नहीं हो सकती है, भगवान को भी, इसलिए कहते वैष्णव का सेवा करो, वैष्णव सेवा करने पर क्या होगा, वैष्णव हृदय सदा गोविंद विश्राम, भक्तों के हृदय में भगवान की निवास है। हमारे गुरुदेव वैष्णव को सेवा के ऊपर में ज़्यादा महत्व देते थे, बोले वैष्णव की सेवा करो, इनकी सेवा से भगवान जल्दी जल्दी प्रसन्न हो जाएंगे। इसलिए हमारे गुरुदेव कहते देखो जब वैष्णव को बुलाते थे, बोले देखो तब भी वैष्णव को ज़्यादा बुलाओ जब सब वैष्णव को सम्मान कर सकते हो,
ऐसे नहीं बहुत वैष्णव को बुला दिया लेकिन यथाजु को सम्मान नहीं कर पाए, अपराध है। इसलिए उतना वैष्णव को आप बुलाओ जितने वैष्णव को जथाजु के आप सम्मान दे सकते हो। इसलिए गुरुदेव ये कहा करते थे। और गुरुदेव अभी आप लोग माधव महाराज की अच्छी बात बता रहे थे ना, मैंने पहले बताया था सचमुच से प्रभुपाद का जो गण है वो साधारण नहीं है। जो माधव महाराज बता रहे थे मैं एकदम नया नया पहले मंदिर, इतना मेरे को ज्ञान नहीं होता था। एक दिन गुरुदेव ने बोले मेरे को लेने के लिए भक्त लोग आए हैं, हैं लेने के लिए, अभी मैं जाना चाहता हूँ ये जगत से जाना चाहता हूँ, अभी मेरे को लेने के लिए भक्त लोग आए हैं। इसलिए उन्होंने बोले मेरे को स्नान करा दो, तिलक लगा दो और बैठ करके कीर्तन करो। अभी सुन करके तो भक्त लोग रोने लग गए। गुरुदेव कहते मैं जा रहा हूँ, हैं मैं जा रहा हूँ भगवत धाम में। देखो प्रभुपाद का गण कैसे, प्रभुपाद के गण थे साधारण नहीं, सबके सब बैठ करके गुरुदेव का स्नान करके तिलक लगा दिया। और उस समय एकदम में नया नहीं आया था और भक्त लोग बैठ करके उनके पास में कीर्तन कर रहे थे। और गुरुदेव आंख बंद करके माला लेकर के हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, गुरुदेव हरिनाम कर रहे थे। कुछ समय तक आंख बंद करके बैठे हरिनाम किए, जब थोड़ी देर बाद में फिर गुरुदेव बोलने लग गए, बोले नहीं महाप्रभु कहते हैं अभी तुम्हारी तो अभी कुछ काम बाकी है तुम्हारे लिए, अभी जाना नहीं कुछ दिन बाद में जाना है, इसलिए अभी वो काम को करके जाना। इसलिए फिर गुरुदेव गए नहीं, फिर गुरुदेव नहीं गए। मतलब प्रभुपाद का जो गण है हमने देखा, टिकट कन्फर्म नहीं हुआ महाराज जी कहते। मतलब प्रभुपाद का जो गण सचमुच से कैसे, ये प्रभुपाद का गण साधारण नहीं। जैसे हम लोग माला जप करते हैं ना, उनका गुरु निष्ठा को हमने देखा। जैसे हम माला जप करते हैं मैं देखा गुरुदेव दिन भर हा प्रभुपाद हा प्रभुपाद हा प्रभुपाद करके रोया करते थे गुरुदेव। हा प्रभुपाद बोल कर रोते थे गुरुदेव हैं। और गुरुदेव जिस समय अंतर ध्यान लीला प्रकाशित किए उस समय गुरुदेव थे कलकत्ता में। उस समय मैं तो छोटा बच्चा था, तब मैंने जब गुरुदेव बोले गुरुदेव अशुद्ध लीला कर रहे हैं हम कलकत्ता गए, तब सभी के लिए उन्होंने दो दो घंटा लगा दिए, रात भर दिन भर के लिए दो दो घंटा गुरुजी के पास में रहेंगे, सबके सब गुरुजी का पंखा झुलाएंगे। उस समय मैं रात में एक से लेकर दो बजे तक मेरी ड्यूटी थी, मैं गुरुदेव का हवा कर रहा था, गुरुदेव का हवा कर रहा था। करते करते गुरुदेव आँख बंद किए हुए थे, इतने में हठात गुरुदेव ने आँख खुले, हठात गुरुदेव ने जब आँख खुले गुरुदेव उस समय में गुरुदेव हरे कृष्ण महामंत्र जप कर रहे थे। मैंने सोचा गुरुदेव आँख खोले मतलब कुछ शायद बोलना चाह रहे थे। मैं गुरुजी को सर के पास में खड़ा था, हवा कर रहा था। ऐसे करते करते हमने मेरे तरफ में देखते देखते मतलब वो गुरुदेव का अंतिम लीला थी, मेरे को ये समझ में नहीं आया। मैंने सोचा गुरुदेव शायद मेरे तरफ में देख कर कुछ चीज़ को मांग रहे हैं। मैंने कहा गुरुदेव कुछ चाहिए। लेकिन उसी समय में ही गुरुदेव ने हरिनाम करते करते उन्होंने नैश लीला में मतलब 1:10 में गुरुदेव ने ये संसार को छोड़ करके प्रभु की लीला में प्रभु जी चले गए। जब गुरुदेव आग खुले तो खुले रह गए, हमने देखा कि आके वहाँ पर नरसिंह प्रभु थे, तो देखा गुरुदेव तो अंतर ध्यान हो गए। फिर तो सब लोग बुलाए रोना धोना, फिर उसके बाद में ये हुई है। इसलिए गुरुदेव हम सबको ऊपर में गुरुदेव कृपा करें, गुरुदेव सबको ऊपर में आशीर्वाद करें। उन लोगों ने जैसे सारा जीवन गुरु वैष्णव की सेवा करते करते उन्होंने जैसे अपना जीवन को बिता दिया, गुरुदेव एक ही बात कहते थे एक जीवन किसी तरह से मंदिर में, किसी तरह से एक जीवन मंदिर में बिताओ, हमारी संस्कार अच्छा बन जाए। संस्कार अच्छे बनेगा तो धीरे धीरे हम भक्ति में बढ़ सकते। इसलिए हम सबको ऊपर में गुरुदेव कृपा करें। गुरु वैष्णव का लात खा करके भी, शासन खा करके भी, जैसे उनकी चरण में किसी तरह से एक जीवन को हम जैसे बिता पाए बस, अगर इतना अगर हो गया तो हम समझेंगे हमारे जीवन धन्य हो गया है। बच्चा गलत कृपा।